नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। क्रिमिनल्स आप देख रहे हैं, मैं हूं आपके साथ ऋतु ज्ञानवानी। आज क्रिमिनल्स में आपके सामने होगी एक 19 साल की लड़की की रहस्यमयी गुमशुदगी, जो अचानक लापता हो जाती है और फिर 6 दिन बाद एक कॉल आता है और वो लड़की कहती है, मौसी मुझे बचा लो, मेरा किडनैप हो गया। इस मिस्ट्री की तहकीकात के साथ ही दिखाएंगे थाली लोटा कटोरी के लिए कहां हुआ कत्ल और होगी सरफरे चोरों की तस्वीर लाइव। आखिर क्यों एक चोर बीवी का सलवार सूट पहनकर आया था चोरी करने, और किस चोर की है अंडरगारमेंट्स पर नजर। चोरों की पड़ताल के साथ ही बेनकाब होगा 3 राज वाला एक कातिल। 19 साल की लड़की की रहस्यमयी गुमशुदगी, जिसके लापता होने के 6 दिन बाद एक अनजान नंबर से कॉल आया और उस कॉल पर उसने जो कहा वो हैरान करने वाला है। जिसने घबराते हुए रोते हुए कहा, मौसी मुझे बचा लो, मेरा किडनैप हो गया है, उनके पास बंदूक है। और फिर तब से वो मोबाइल नंबर स्विच्ड ऑफ है। 13 दिन से उस लड़की का कोई सुराग नहीं है। आखिर वो कहां है, रिपोर्ट देखिए। मेरी बेटी 24 तारीख से लापता है। इस तारीख को मेरी बहन के नेहा के मोबाइल में उसका नंबर आया है कि मौसी मेरे को बचा ले, मेरे को कोई किडनैप कर लिया है। एक कॉल ने उड़ाए होश। मौसी मुझे बचा लो, मेरा किडनैप हो गया है। उनके पास बंदूक है। और कॉल कट गया। वो कहां गुम हो गई? 19 साल की एक लड़की की वो गुमशुदगी, जिसका पिछले 13 दिन से कोई सुराग नहीं लगा है। एक ऐसा कॉल जिसके आने के बाद लड़की के घर वालों के होश उड़ गए हैं। तो पहले आपको माजरा बताते हैं। 19 साल की वो लड़की घर वालों के मुताबिक 2 दिन पहले दोस्तों के साथ पिकनिक मनाने गई थी। फिर घर लौटी और काम पर गई। उसके बाद पिछले 13 दिन यानी 24 अगस्त से उसका कोई पता नहीं है। कोरबा के कुसमुंडा थाना इलाके चुनचनी की रहने वाली आखिर वो लड़की कहां लापता हो गई? 24 तारीख को सुबह काम करके आई है और काम करने जा रही है पूरी 3 और 4 के बीच में। तब से घर ही नहीं आई। 2 दिन आसपास में रिश्तेदार में खोज ढूंढ किए हैं। इधर घर वाले सब तरफ से उसे ढूंढ रहे हैं, लेकिन उसका कहीं कोई पता नहीं चला। और फिर गुमशुदगी की रिपोर्ट थाने में लिखवाई गई। दोस्तों से भी पूछताछ जारी है। लेकिन इसी बीच 30 अगस्त को एक अनजान नंबर से उस लड़की ने अपनी मौसी को कॉल किया और उस कॉल से घर वालों के होश उड़ गए। फोन पर वो लड़की घबराए हुए रोते हुए कह रही थी, मौसी मुझे बचा लो। जब मौसी ने पूछा ये मोबाइल किसका है, तो वो बस इतना ही बोली, चोरी से कॉल कर रही हूं, उनके पास बंदूक है, मुझे बचा लो, मेरा किडनैप हो गया। और उसके बाद कॉल कट गया। 30 तारीख को मेरी बहन के नेहा के मोबाइल में उसका नंबर आया है कि मौसी मेरे को बचा ले, मेरे को कोई किडनैप कर लिया है। तो हम लोग तुरंत थाना गए हैं। थाना में बोले कि ठीक है, पता चलेगा तो बताएंगे। कॉल आया था 30 तारीख को 3:22 में। तो बहुत प्रॉब्लम में, मौसी मुझे बचा दो करके कॉल की थी। किस नंबर से कॉल की थी, क्या है ऐसा कोई जानकारी? मेरे नंबर पे कॉल की थी। वो नंबर, जो नंबर से फोन आया था, वो नंबर किसका है? मेरा नंबर है और राजस्थान का नंबर है। उस नंबर को आप लोग फिर क्या किए? थाना गए थे, आप बताएं। थाना गए थे पकड़ के। थाने वाले लोग बोले कि इसमें तो कुछ पता नहीं चल रहा है और फिर अगला बार फोन आता है तो कौन बताना है। आखिर वो मोबाइल किसका था? जब मोबाइल नंबर सेव किया गया तो उसमें एक डीपी भी थी, किसी का फोटो था। मोबाइल नंबर राजस्थान का है। पुलिस वालों ने जब नंबर ट्रेस कराया तो वो राजस्थान का निकला, लेकिन लड़की का अब तक सुराग नहीं लगा है। जिस नंबर पर कॉल आया था उसको हम लोग सेव किए, व्हाट्सएप में फोटो भी आया उसका और उसका बात को रिकॉर्डिंग करके भी रख लिए थे हम लोग। इधर परेशान हाल परिवार वाले बस यही गुहार लगा रहे हैं
हमारी बेटी को ढूंढ लाओ। आखिर ये गुमशुदगी किस तरफ इशारा कर रही है? आखिर वो कहां लापता हो गई? वो कौन है जिनके पास बंदूक थी? इस किडनैपिंग में कौन सा राज कैद है? एक सामान्य से परिवार की रहने वाली लड़की किसके चंगुल में फंस गई? मामले की तफ्तीश जारी है। आखिर वो कहां है? कोरबा से अब्दुल असलम के साथ ब्यूरो रिपोर्ट, न्यूज़ 18, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़। वो दिखते जरूर इंसानों की तरह हैं, लेकिन उनकी हैवानियत, उनके शैतान बनने की कहानी सुन रही है। 4 आरोपियों ने एक शख्स की लाठी डंडे से बेदम पिटाई की, तब तक उसे मारा जब तक उसने दम नहीं तोड़ दिया। तमाशबीन लोगों के बीच उस लड़के के बेबस माँ बाप बस यही कह रहे थे, मेरे बेटे को छोड़ दो। कोई पुरानी रंजिश नहीं थी, महज थाली लोटा कटोरी के लिए हुई ये दिल दहला देने वाली वारदात। यातनाएं जो थर्रा दें, शक में बने शैतान और बरपाते रहे कहर। वो जान की भीख मांगता रहा। तमाशवीन भीड़, बेबस मां बाप, अनकही फरियाद, मेरे बेटे को छोड़ दो। थाली लोटा कटोरी के लिए कत्ल। यह सिर्फ लाश नहीं है, इंसानियत की अर्थी भी है, जो इस गांव में खुद इंसानों के बीच उठी। जब हैवानियत और वहशीपन के आगे इंसानों की ये बस्ती जैसे मुर्दा हो गई। तमाशबीनों के बीच एक लड़के पर इंसान से शैतान बने ये 4 आरोपी कहर बरपाते रहे, लाठी डंडे से इस शख्स को मारते रहे। जुल्म सितम की इंतहा देखिए। जिसे मारा जा रहा था वो बस यही कह रहा था, मैंने कुछ नहीं किया, मुझे छोड़ दो। एक माँ बाप की बेबसी देखिए, जो इन आरोपियों के चंगुल से अपने बेटे को बचा भी नहीं सके, क्योंकि शराब में धुत ये आरोपी सबको धमका रहे थे, जो दहाड़ कर कह रहे थे, जो बचाने आएगा जान से जाएगा। सुनिए एक माँ की उस बेबसी को। मत मारा यहाँ कह के, मैं कहें कि वो बट सुनाई के दहाजे ले जाइए और सजा वहीं भोगी कह के। तो हम तो पहले फोन करे हन, हम तो ऐसे ऐसे बात की रहन कह के लागी न मन हैं। और मैं मना करें खाना कहीं कि जे पानी पिला ही ओके भी मारब, और जे यहाँ ज़्यादा मुँह बजा ही ओके भी मारब कह के कहीं। जशपुर के कांसाबेल थाना इलाके के बटई केला गांव में रोहित नागवंशी की उसके पड़ोसी बुधन राम और बुधन के 3 दोस्तों ने मिलकर बेरहमी से हत्या कर दी। सुनिए पुलिस गिरफ्त में मासूम नजर आ रहे इन आरोपियों के कहर की कहानी, खुद कातिल की जुबानी। को डंडा सब में मारे हैं, यहाँ सबको। फिर उसके बाद घर ले गए। फिर वहाँ लेने के बाद वहाँ इसके घर के सामने रोड में वहाँ फिर बैठाए, गाड़ी से उतरा के बैठाए। फिर कुछ देर बैठा था, फिर सो गया। फिर वहाँ भी हम लोग डंडा से मारे हैं। पानी छींटे थे, शरीर में पानी छींट के मारे हैं। बेहोश हो गया था? नहीं, बेहोश नहीं हुआ था। तो सुना आपने कैसे हैवानियत की जा रही थी। न थाने में कोई इत्तिला, न गांव में कोई पंचायत। पहले इल्जाम लगाया गया। नशे में धुत होकर बुधन और उसके 3 दोस्त लाठी डंडे से रोहित को पीटते रहे, पानी छिड़क छिड़क कर उसे बेतहाशा मारते रहे। यहां तक कि काफी देर तक गांव में उसे घुमाया भी गया और उसकी जान लेकर ही ये शैतान माने। रोहित मरते मरते पानी मांग रहा था, लेकिन उसे पानी तक नसीब नहीं हुआ। हाँ, बचा के और पानी भी मांगी तो कोई पानी नहीं पिया, डर के मारे। आरोपीगढ़ मारपीट के समय दहाड़ते रहे कि इसको कोई बचाने आएगा, उसके साथ भी मारपीट करेंगे। क्योंकि गांव वाले हैं, देहात के लोग हैं, डर गए थे और नज़दीक कोई नहीं गया। जशपुर के बटई केला गांव में जो हुआ उसकी वजह सुनेंगे। क्यों ये 3rd डिग्री अपनाई गई? महज 2 थाली, 2 कटोरी और 1 लोटे के लिए ये दरिंदगी हुई।
जशपुर में चोरी के शक में 4 लोगों ने मिलकर एक युवक की पीट कर हत्या कर दी। दरअसल कांसाबेल थाना क्षेत्र के बटेखेड़ा गांव के इस घर के लोग कर्मा त्योहार की खरीदारी के लिए कांसाबेल गए हुए थे और कांसाबेल से जब ये लोग अपने घर लौटे तो इनके घर का ताला टूटा हुआ था और घर में चोरी हुई थी और चोरी में कुछ बर्तन जो है वो चोरी हो गए थे और इनके जो परिवार के लोग हैं उनका शक था कि पास में ही रहने वाले रोहित कुमार ने इसकी चोरी की है। मर्डर की दिल दहला देने वाली वारदात हुई। बुधन राम कर्मा के त्योहार के लिए खरीदारी करने गया था। घर आया तो ताला टूटा मिला। कांसे के बर्तन गायब थे, जिससे अपने पड़ोसी रोहित पर चोरी का शक हुआ। मैं कांसाबेल मार्केट आया था, वही लगभग 1 बजे मैं घर गया। घर पहुंचने के बाद दरवाज़ा का ताला टूटा हुआ था और अंदर गया तो थाली कांस का और कांस का लोटा गायब था। मैं उसको यही माझा टोली में देखा, आ रहा था साइकिल में बोरी में पकड़ के सामान, तो मेरे को शक लगा कि अब हाँ यही होगा। और शक में शैतान बने इन आरोपियों ने एक माँ बाप को बेसहारा कर दिया। जशपुर से दीपक सिंह के साथ ब्यूरो रिपोर्ट, न्यूज़ 18, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़। आपने कई सारे चोरों के कारनामों के बारे में सुना भी होगा, देखा भी होगा, लेकिन आज हम आपको दिखाएंगे वो सरफराज चोर जो पत्नी का सलवार सूट पहनकर चोरी करने आया। इसके पीछे थी बदले की सनक। कैसे हथौड़ी ने एक चोर का पर्दाफाश किया, आप भी देखिए। और हां, एक ऐसी सनकी चोर भी जिसकी लेडीज अंडरगारमेंट्स पर नजर रहती है। तीसरी आंख की नजर से इन सरफरों की करतूत देखिए लाइव। सीसीटीवी में कैद सिरफिरे चोर। किसी की अंडरगारमेंट्स पर नजर। कोई सलवार सूट पहनकर करे चोरी। कहीं एक चोर का बदलापुर। और कोई फैला रहा आतंक। यकीन मानिए, चोरी की कई कहानियां आपने सुनी होंगी, चोरों के कई कारनामों के बारे में भी पढ़ा होगा, लेकिन आज सिरफिरे चोरों की हम आपको लाइव तस्वीरें दिखाएंगे। सबसे पहले सलवार सूट पहने इस चोर को देखिए। कोई महिला चोर नहीं है ये कौन है ये बाद में बताएंगे। जबलपुर के मदन महल थाना इलाके में मुकेश उपाध्याय का घर इस अजीबोगरीब चोर के निशाने पर है। रात के 2:01 हुए हैं और सलवार सूट पहना ये चोर बाउंड्री वॉल से कूदकर घर में माल साफ कर फरार हो जाता है, लेकिन सीसीटीवी में इसकी तस्वीर कैद हो गई। दरअसल फरियादी का परिवार बाहर गया हुआ था। जब घर आकर देखा तो समझते देर नहीं लगी, घर में चोरी हुई है। सीसीटीवी खंगाले गए। पहली ही नजर में किसी को लगे कि इस चोरी में किसी महिला का हाथ है। चोर इसीलिए सलवार सूट पहने था कि पुलिस वाले धोखा खा जाएं, लेकिन उसकी डील डॉल कुछ और बयां कर रही थी। पुलिस को शक हुआ ये किसी आदमी का काम है और फिर इस हथौड़ी ने खोला इस बहरूपीय चोर का राज, जो अपनी बीवी के कपड़े पहनकर वारदात करने आया था। हाँ, ये 22 अगस्त को मिस्टर उपाध्याय के यहाँ चोरी हुई थी। ये पनागर गए थे किसी काम से और जब इन्वेस्टिगेशन किया और सीसीटीवी फुटेज में देखा तो एक सलवार सूट पहन के कोई पुरुष अंदर घुसता हुआ दिख रहा था। तो उनको ऐसा लगा कि किसी किन्नर ने चोरी की है, क्योंकि फिटनेस से ऐसा नहीं लग रहा था कि महिला है। फिर बाद में सीसीटीवी फुटेज के आधार पर खेम सिंह मरावी और संजय ठाकुर को पकड़ा गया। शेपुरा डिंडोरी का रहने वाला है और ये अपनी वाइफ के कपड़े पहन के अंदर चोरी करने घुसा था। दरअसल हथौड़ी से इस बात की पहचान हुई कि डिंडोरी का रहने वाला खेम सिंह ऐसी हथौड़ी लेकर चलता है। उससे पूछताछ की गई तो चोरी का जो खुलासा हुआ वो हैरान करने वाला था। 3 साल पहले हुए एक झगड़े का बदला लेने के लिए ये वारदात की गई।
मोटिव ये था कि 3 साल पहले इसका झगड़ा हुआ था, यहीं इनके किराए से रहता था, तो इसकी पत्नी का भी झगड़ा हुआ था, इसका भी झगड़ा हुआ था, तो उसका बदला लेने के लिए इसने चोरी की थी उसके घर में। पूरा चोरी का माल बरामद हो गया? हाँ, पूरा चोरी का माल लगभग 1,25,000 रुपये का पशु का बरामद हो गया। अब एक और सिरफिरे चोर के आतंक की कहानी जो ग्वालियर में सीसीटीवी में कैद हुई है, जो चोरी करता है, नकदी भी पार करता है, लेकिन उसके साथ ही वो लेडीज अंडरगारमेंट्स चुराता है। ग्वालियर के गौसपुरा में सिरफिरे चोर से सब दहशत में है। मुझे फरियादी भगत सिंह कोहली द्वारा रिपोर्ट की गई है कि मेरे घर से एक अज्ञात व्यक्ति जो है 500 रुपये नकद और कुछ लेडीज़ों के कपड़े और कुछ कपड़े ले गया है। फुटेज में उसकी पहचान आकाश वर्मा के नाम के रूप में हुई है, जिसकी तलाश की जा रही है। करीब आधा दर्जन से ज्यादा ये वारदात कर चुका है, जिसकी ये करतूत सीसीटीवी में कैद हुई। जो छत से आता है, कभी पाइप से और रस्सी पर सूख रहे अंडरगारमेंट्स लेकर फरार हो जाता है। लोग झिझक के मारे शिकायत नहीं कर रहे थे, लेकिन एक परिवार ने हिम्मत करके इसके इस अजीबोगरीब हरकत, इस चोरी की शिकायत की। सीसीटीवी में कैद हुए ये सिरफिरे चोर, जिनकी वारदात हैरान करने वाली है। जबलपुर से पवन पटेल और ग्वालियर से सुशील कौशिक के साथ ब्यूरो रिपोर्ट, न्यूज़ 18, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़। कभी कभी इंस्टेंट दोस्ती जी का जंजाल भी बन सकती है। एक ऐसी ही यारी हुई जिसमें 2 अजनबियों से एक शख्स की दोस्ती हुई। फिर यारी दोस्ती में शराब की पार्टी और फिर हुआ उसका कत्ल। कैसे एक नाम के क्लू ने खोला इस ब्लाइंड मर्डर मिस्ट्री का राज। आप भी देखिए, एक कत्ल, 2 कातिल, डर, मर्डर। वो दोस्त बनाने में माहिर था। बस दोस्ती होती और फिर याराना बढ़ता जाता, और फिर शराब की महफिल, जाम का टकराना। तो इसी जाम की महफिल में किसी की जिंदगी का दी एंड लिखा गया। दरअसल खरगोन के कलेक्टर ऑफिस के पास नवग्रह मेला मैदान में 50 साल के गणेश तंवर की लाश मिली थी। गणेश मंडलेश्वर से गोगवा के लिए अपने रिश्तेदार के यहाँ निकला था। अब सवाल था, उसका कत्ल किसने किया और क्यों? तो आखिरी कॉल जो उसने अपने रिश्तेदार को किया था, उससे इन हथियारों का सुराग पुलिस के हाथ लगा। ये जानकारी टीम को मिली कि अंतिम रूप से उसने बात अपने रिलेटिव से, जगदीश से की थी। जगदीश से पूछताछ हुई तो पता लगा कि कोई परवेज नाम का व्यक्ति रात्रि में 9:30 बजे इनको मिला है, और ये परवेज के साथ ही रहने का इन्होंने बताया था। परवेज कौन व्यक्ति हो सकता है, इसकी काफ़ी इन्वेस्टिगेशन की गई। कई सारे परवेजों को लिस्ट आउट किया गया, जो मंडलेश्वर के रहने वाले थे और जो खरगोन के रहने वाले थे। खरगोन की मेनगांव थाना पुलिस इस मामले की तफ्तीश कर रही थी, जिसे एक सुराग मिला। वो सुराग था एक नाम, जिस नाम के लोगों को पुलिस वाले तलाश रहे थे, और तहकीकात के बाद उस आरोपी के नाम का खुलासा हुआ। वो नाम था परवेज। परवेज की खूबी थी, वो जल्द ही दोस्त बना लेता था। उसकी दोस्ती भी ऐसे ही हुई। जिसने पहले गणेश तंवर के साथ दोस्ती की और फिर शराब की पार्टी। इस बीच तीनों के बीच शराब के दौरान कुछ विवाद हुआ और फिर हाथापाई। इसमें गणेश तंवर बेहोश हो गया। हमारी जो टीम थी उसको ये क्लू मिला कि एक परवेज सुखपुरी का रहने वाला है, उसका कुछ क्रिमिनल रिकॉर्ड भी है, और वो व्यक्ति रियासत के साथ रहता है। रियासत कोतवाली क्षेत्र का पुराना अपराधी है, जिसके अगेंस्ट में 4 या 5 मामले कायम हैं और 307 के केस रजिस्टर्ड हैं। तो इस इनपुट के आधार पे परवेज को कस्टडी में लेकर पूछताछ की गई। तो परवेज ने पूरा घटनाक्रम और हत्या का अपराध किया जाना कबूल किया है। रियासत ने भी पूरी घटना इस संबंध में बताई है। पुलिस के सामने आरोपियों ने खुलासा किया कि बेसुध हालत में वो गणेश तंवर को छोड़कर तो गए, लेकिन दोनों के दिल में एक डर था, और वो डर था होश में आने के बाद उनका राज ना खुल जाए। और राज खुलने के डर से दोनों दोबारा आए, वो भी पूरी साजिश करके। शराब पीने के दौरान ही दोनों आरोपियों ने किसी विवाद के कारण मारपीट की। मारपीट में जो गंभीर चोटें आई तो मृतक था कि बेहोश हो गया था। इसके बाद परवेज और रियासत ने ये सोचा कि ये अगर होश आ जाएगा तो हमें फंसा सकता है, हमारा नाम ले सकता है। इसलिए सोच समझ के ये अपने घर पे गए, वहाँ से चाकू लेके आए और वापस आके चाकू से गले में गंभीर चोट पहुंचाई, जिससे गणेश की मृत्यु हुई है। इस मामले में दोनों आरोपियों की गिरफ्तारी हो गई।
72 घंटे बाद हत्या का ये राज खुल ही गया। खरगोन से आशुतोष पुरोहित के साथ ब्यूरो रिपोर्ट, न्यूज़ 18 मध्य प्रदेश छत्तीसगढ़। और आइए अब देखेंगे क्राइम टॉप 20। जशपुर के कांसावेल थाना क्षेत्र के बटाई किला गांव में अमानवीय बर्तन चोरी के शक में एक शख्स की पीट कर हत्या, तमाशबीन बनी रही पुलिस। रायपुर के बनपुर में पुलिस ने एक महिला का अंतिम संस्कार रुकवा दिया। साथ ही गांव की लता साहू की संदिग्ध परिस्थितियों में ससुराल में मौत हुई थी, शरीर पर थे चोट के निशान। नरसिंहपुर की करेली में मर्डर की एक